अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, ये हमारी इंग्लिश की बुक क्लास 4 के लिए है। हमने अपनी लास्ट क्लास में इंग्लिश के 3 यूनिट्स कंप्लीट कर चुके हैं और आज की क्लास में हम यूनिट नंबर 4 की रीडिंग करेंगे और उसकी एक्सरसाइज कंप्लीट करवाना आपको समझाएंगे। और इसके साथ साथ आज हम आपको फर्स्ट टर्म का सिलेबस भी टिक करवाएंगे ताकि आपके इल्म में हो कि फ़र्स्ट टर्म में हमारे कितने लेसन्स हैं और हम कितने यूनिट कंप्लीट कर चुके हैं और कितने यूनिट हमने फर्स्ट टर्म के कंप्लीट करने हैं। तो चलिए कंटेंट लिस्ट को चेक करते हैं। स्टूडेंट, ये हमारी कंटेंट लिस्ट है, यानी कि लेसन्स की लिस्ट है, जिसमें 14 लेसन्स हैं, जिसे हम 3 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म और थर्ड टर्म। और अभी हम आपको फ़िलहाल सिर्फ फर्स्ट टर्म का सिलेबस टिक करवा रहे हैं। तो हमारा फर्स्ट टर्म का सिलेबस यूनिट 1 से स्टार्ट होता है। यहाँ से यूनिट 1 था हमारा बेंस गाइड और फर्स्ट टर्म में हमारे 4 यूनिट तक फर्स्ट टर्म हमारा कंप्लीट होता है। हम अब तक 3 यूनिट्स जो हैं कंप्लीट कर चुके हैं। बेंस गाइड, यूनिट नंबर 2 बर्थडे, नंबर 3 लेट्स प्ले, हॉप स्कॉच। और आज का जो लेसन हम आज की वीडियो में रीड करेंगे यूनिट 4 स्नीजिंग, ये हमारा फर्स्ट टर्म का लास्ट यूनिट है। और आज हम इसकी क्लास लेंगे, एक्सरसाइज कंप्लीट करवाएंगे, तो आपका फर्स्ट टर्म भी कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद हम ग्रामर पर काम करेंगे, यानी कि ग्रामर में आपको एप्लीकेशंस, ऐसे और बहुत और कुछ जो ग्रामर में आएगा वो हम आपको कंप्लीट करवाएंगे। और यूनिट नंबर 6 से हमारा सेकंड टर्म स्टार्ट होता है और जब सेकंड टर्म का हम काम करवाएंगे तब आपको हम सेकंड टर्म का यूनिट भी सिलेबस भी टिक करवा देंगे। तो चलिए यूनिट नंबर 4 स्नीजिंग, पेज नंबर 29 को ओपन करते हैं। यूनिट 4 स्नीजिंग, छींक आना। सैम केम डाउन टू ब्रेकफास्ट, सैम नाश्ते के लिए नीचे आया। ही फेल्ट टायर्ड, उसे थकावट का एहसास हुआ। डैड वाज ईटिंग एग्स, अब्बा जान अंडे खा रहे थे। सैम डिड नॉट वांट एनीथिंग, सैम को किसी चीज़ की तलब नहीं थी। डैड बिगेन टू स्नीज, अब्बा जान ने छींकना शुरू कर दिया। मस्ट बी द पेपर ही सेड, ग्रीनिंग एट सैम, उन्होंने सैम की तरफ देखकर हंसते हुए कहा, ज़रूर ये सब्ज़ मिर्च होगी। इट हैज़ नथिंग टू डू विद द पेपर सेड मम, अम्मी ने कहा, इसका सब्ज़ मिर्च से कोई ताल्लुक़ नहीं है। डैड फिनिश्ड हिज ब्रेकफास्ट एंड वेंट टू वर्क, अब्बा जान ने नाश्ता ख़त्म किया और काम पर चले गए। सैम वेंट नेक्स्ट डोर टू लुक एट जॉर्ज, साराज न्यू रेबिट, सैम साथ वाले दरवाजे की तरफ सारा के नए खरगोश जॉर्ज को देखने गया। ही स्ट्रोक्ड द रेबिट सॉफ्ट फर, देन ही स्नीज्ड, उसने खरगोश की नरम पशम पर प्यार से हाथ फेरा। वो छींका। मस्ट बी द रेबिट सेड सैम, सैम ने कहा, ज़रूर ये खरगोश की वजह से होगा। इट हैज़ नथिंग टू डू विद माई रेबिट सेड सारा, हगिंग जॉर्ज, सारा ने खरगोश को गले से लगाते हुए कहा, इसका मेरे खरगोश से कोई ताल्लुक़ नहीं। ही डज़ नॉट मेक मी स्नीज़, मुझे इसकी वजह से छींकें नहीं आती। इट्स शूज़ एंड रेबिट, सैम मटर्ड, सैम ने बड़बड़ाते हुए कहा, ये जूते और खरगोश ही हैं जिनकी वजह से मुझे छींकें आती हैं। लेटर मम हैड टू गो टू द शॉप्स, बाद में अम्मी को दुकानों पर जाना पड़ा। सैम वेंट विद हर, सैम भी उनके साथ गया। एट द chemist he saw some
lollipops. दवा फरोश की दुकान पर उसने कुछ लॉलीपॉप देखी. ओके सेड मॉम. अम्मी ने कहा ठीक है. यू कैन हैव अ ब्लैक करंट लॉली. ले सकते हो. इट माइट डू यू गुड. इससे आपको फ़ायदा होगा. टर्न द नेक्स्ट पेज. सैम sucked the lollipop on the way home, but soon he began to sneeze again. सैम ने घर जाते हुए रास्ते में लॉलीपॉप चूसी, लेकिन जल्द ही उसने दोबारा छींकना शुरू कर दिया. मस्ट बी द लॉलीपॉप, ही ग्रम्बल्ड, ग्लेयरिंग एट इट. यह ज़रूर लॉलीपॉप की वजह से होगा. इट हैज़ नथिंग टू डू विद लॉलीपॉप्स मम लव्ड. अम्मी ने हंसकर कहा इसका लॉलीपॉप से कोई ताल्लुक़ नहीं है. इट्स शूज़ एंड रैबिट्स एंड लॉलीपॉप, सेड सैम क्रॉसली. सैम ने झंझलाकर कहा ये जूते, खरगोश और लॉलीपॉप ही हैं. मम टुक सैम अप स्टेयर्स टू गेट ड्रेस्ड. अम्मी सैम को ऊपर वाली मंजिल पर ले गईं ताकि वो कपड़े पहन ले. जस्ट एज ही वॉज पुटिंग ऑन हिज शूज सैम स्नीज्ड. जैसे ही जूते पहन रहा था उसे छींक आई. मस्ट बी द शूज़, सेड सैम. सैम ने कहा इसकी वजह ज़रूर ये जूते हैं. इट हैज़ नथिंग टू डू विद शूज़, सेड मम. अम्मी ने कहा इसका जूतों से कोई ताल्लुक़ नहीं है. दैट आफ्टरनून दे वेंट टू सी ग्रैनी. उससे फिर वो बड़ी माँ से मिलने गए. लिसन, सेड ग्रैनी सडनली, आई कैन हेयर एन एरोप्लेन. बड़ी माँ ने अचानक कहा सुनो मुझे जहाज़ की आवाज़ सुनाई दे रही है. वुड यू लाइक टू गो आउटसाइड एंड सी इट. क्या आप बाहर जाकर देखोगे, सैम ने कहा. सैम नोडेड एंड रुश्ड टू द डोर. सैम ने हाँ में सर हिलाया और दरवाजे की तरफ दौड़ा. अ लार्ज एरोप्लेन पास्ड ओवर देम क्वाइट लो इन द स्काई. एक बड़ा जहाज़ उनके ऊपर से गुज़र गया जो फ़िज़ा में काफ़ी नीचे था. सैम स्नीज्ड. सैम को छींक आई. मस्ट बी द एरोप्लेन, ही सेड. उसने कहा ज़रूर इसकी वजह जहाज़ होगा. इट हैज़ नथिंग टू डू विद एरोप्लेन्स, ग्रैनी शक्कर्ड. बड़ी अम्मी ने हंसते हुए कहा इसका जहाज़ों से कोई ताल्लुक़ नहीं. इट्स शूज़ एंड रैबिट्स एंड लॉलीपॉप्स एंड एरोप्लेन्स, सेड सैम फर्मली. सैम ने कहा इसकी वजह जूते, खरगोश, लॉलीपॉप और जहाज़ हैं. सून दे हैड टू गो होम. जल्द ही उन्हें घर जाना पड़ा. टाइम टू टिडी अप, सेड मम. अम्मी ने कहा सफाई का वक्त है. डैड विल बी होम सून. अब्बू थोड़ी देर में घर में होंगे. सैम टाइडाइड अप एंड बिगेन टू स्नीज. सैम ने सफाई की और छींकना शुरू कर दिया. इट्स टीडाइंग अप, ही कंप्लेंड, इट मेक्स मी स्नीज. उसने शिकवा किया ये सफाई करने की वजह से है. सफाई करने से मुझे छींकें आती हैं. टर्न द नेक्स्ट पेज.
It has nothing to do with tidying up, said Dad as he walked through the door. अब्बा जान ने दरवाजे से गुजरते हुए कहा, इसका सफाई से कोई ताल्लुक नहीं. It's shoes and rabbits and lollipops and aeroplanes and tidying up, Sam told him. सैम ने उसे बताया इसकी वजह जूते, खरगोश, लॉलीपॉप, जहाज और सफाई हैं. आफ्टर टी सैम फेल्ट टायर्ड. चाय के बाद सैम को थकावट महसूस हुई. ही सेट इन एन आर्म चेयर एंड पुट हिज हेड ऑन अ कुशन. वो एक बाजूदार कुर्सी में बैठ गया और अपना सर एक गद्दे पर रख लिया. अच्छू अच्छू इट्स शूज एंड रैबिट एंड लॉलीपॉप्स ही began, and I have forgotten everything else but now it's cushions as well. उसने शुरू किया. अच्छू अच्छू चीखना शुरू कर दिया. इसकी वजह जूते, खरगोश, लॉलीपॉप हैं और मैं इसके अलावा सब भूल गया हूँ, लेकिन अब इसकी वजह गद्दे भी हैं. मम केम इनटू द रूम. अम्मी कमरे में आई. हेयर यू आर, शी सेड. उसने कहा, आ स्पेशल ड्रिंक बिफोर यू गो टू बेड. ये लीजिए सोने से पहले एक ख़ास मशरूब. सैम स्निफ्ड सस्पिशियसली. सैम ने मशकूक अंदाज में सूंघा. इट्स लेमन एंड हनी, मम टोल्ड हिम. अम्मी ने उसे बताया ये लीमू और शहद है. सैम स्नीज्ड. सैम को छींकें आई. इट मस्ट बी द ड्रिंक, ही सेड. इट्स शूज़ एंड रैबिट्स. और उसने कहा ये ज़रूर इस मशरूब की वजह से है. इसकी वजह जूते, खरगोश और एक्सेट्रा वगैरह हैं. नो इट्स नॉट, सेड मॉम. अम्मी ने कहा नहीं, ये नहीं है. इट हैज़ नथिंग टू डू विद शूज़ और रैबिट्स और लॉलीपॉप्स और एरोप्लेन्स और tidying up और कुशन्स और लेमन एंड हनी drinks. It's because you have a cold, that is why you are sneezing. अम्मी ने कहा नहीं, ये नहीं है. इसका जूतों या खरगोश या लॉलीपॉप या जहाज़ या सफाई या गद्दों या लीमू और शहद के मशरूब से कोई ताल्लुक़ नहीं. इसकी वजह यह है कि तुम्हें ज़ुकाम है. यही वजह है कि तुम्हें छींकें आ रही हैं. डैड हैड अ कोल्ड टू. अब्बू को भी ज़ुकाम था. मम आल्सो स्नीज्ड. अम्मी को भी छींकें आई. शी हैज़ कॉट कोल्ड एज वेल. उसे भी ज़ुकाम हो चुका है. सैम्स हेड फेल्ट हैवी. सैम ने सर में बोझलपन महसूस किया. ही वेंट स्लोली अप टू बेड. वो ऐसा ऐसा चलता हुआ ऊपर वाली मंजिल पर बिस्तर की तरफ गया. आई होप आई एम बेटर टुमारो, ही यॉन्ड. अच्छू अच्छू दैट्स माई कोल्ड, ही सेड. एंड सैम वाज राइट. उसने जमाई लेते हुए कहा मुझे उम्मीद है कि मैं कल ठीक हो जाऊंगा. अच्छू अच्छू उसने कहा ये मेरा ज़ुकाम है. और सैम की बात ठीक थी. स्टूडेंट यहाँ पर हमारे इस लेसन की रीडिंग कंप्लीट होती है. और अब हम नेक्स्ट पेज पर इसकी एक्सरसाइज चेक करते हैं. सो टर्न द पेज.
स्टूडेंट यहाँ से हमारे इस लेसन की एक्सरसाइज स्टार्ट हो रही है। तो चलिए क्वेश्चंस चेक करते हैं। क्वेश्चन नंबर ए है आंसर द क्वेश्चंस। इसमें हमें 5 क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 है व्हाट रीज़न डिड मम गिव फॉर स्नीजिंग। क्वेश्चन नंबर 2 व्हाट डिड मम से व्हेन सैम सेड मस्ट बी द शूज़। क्वेश्चन नंबर 3 हु लिव्ड नेक्स्ट डोर। क्वेश्चन नंबर 4 व्हाट डिड मम परचेज फॉर सैम। क्वेश्चन नंबर 5 व्हाट डिड मम टेल इन द एंड वाई सैम वाज स्नीजिंग। तो इन 5 क्वेश्चंस के आंसर्स हम आपको सेंड कर देंगे, आपसे अपनी फेयर कॉपी पर उतारिएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बी है चेंज द सेंटेंसेज इनटू सिंपल पास्ट टेंस। ये हमें 5 क्वेश्चंस दिए गए हैं जिन्हें हमें चेंज करना है सिंपल पास्ट टेंस में। सेंटेंस नंबर 1 है सैम कम्स डाउन टू ब्रेकफास्ट। इसको जब हम चेंज करेंगे सिंपल पास्ट टेंस में तो ये सेंटेंस बनेगा सैम केम डाउन टू ब्रेकफास्ट। उसके बाद नंबर 2 है ही फील्स टायर्ड, और ये जब चेंज होगा सेंटेंस तो ये बनेगा ही फेल्ट टायर्ड। नंबर 3 है डेड बिगिन्स टू स्नीज, और ये सेंटेंस जब चेंज होगा तो ये होगा डेड बिगेन टू स्नीज। नंबर 4 है डेड फिनिश हिज ब्रेकफास्ट, और ये जब सिंपल पास्ट टेंस में चेंज होगा तो ये होगा डेड फिनिश्ड हिज ब्रेकफास्ट। नंबर 5 इज सैम डज नॉट वांट एनीथिंग, और ये जब सिंपल पास्ट टेंस में चेंज होगा तो ये सेंटेंस बनेगा सैम डिड नॉट वांट एनीथिंग, और ये भी हम आपको सेंड कर देंगे। इसे भी आपने अपनी फेयर कॉपी पर उतारना है। उसके बाद क्वेश्चन सी है यूज़ ऑफ मस्ट मेक नेगेटिव्स एंड क्वेश्चंस एज इन द एग्जाम्पल। ये हमें एग्जाम्पल दिया गया है सेंटेंस है ही मस्ट गेट अप अर्ली, और इसको हमने बनाना है नेगेटिव में। तो ये सेंटेंस नेगेटिव में जब होगा, और नेगेटिव में जब हम चीज़ कोई भी यूज़ करते हैं तो वो नॉट में होता है, यानी कि नहीं में। ही मस्ट नॉट गेट अप अर्ली, ये सेंटेंस चेंज होगा मस्ट ही गेट अप अर्ली। तो इसी तरीके से 5 सेंटेंस हमें दिए हैं जो हमें चेंज करने हैं नेगेटिव में। नंबर 1 सेंटेंस है ही मस्ट फॉल अस्लीप एट 9 PM। तो पहले से हम सेंटेंस को नेगेटिव में चेंज करते हैं, ये नेगेटिव में चेंज होगा ही मस्ट नॉट फेल अस्लीप एज 9 PM, और उसके बाद ये क्वेश्चन में चेंज होगा मस्ट ही फॉल अस्लीप एट 9 PM। नंबर 2 है यू मस्ट टॉक टू हिम, और ये सेंटेंस नेगेटिव में चेंज होगा यू मस्ट नॉट टॉक टू हिम, और क्वेश्चन में चेंज होगा मस्ट यू टॉक टू हिम। उसके बाद नंबर 3 है शी मस्ट ट्राई हार्डर नेक्स्ट टाइम, और इसको हम नेगेटिव में चेंज करते हैं शी मस्ट नॉट ट्राई हार्डर नेक्स्ट टाइम, और इसको क्वेश्चन में चेंज करते हैं मस्ट शी ट्राई हार्डर नेक्स्ट टाइम। नंबर 4 है ही मस्ट पार्क द कार आउटसाइड, उसको नेगेटिव में चेंज करते हैं ही मस्ट नॉट पार्क द कार आउटसाइड, और क्वेश्चन में चेंज होगा मस्ट ही पार्क द कार आउटसाइड। नंबर 5 है ही मस्ट बाय सम न्यू क्लॉथ्स, इसको नेगेटिव में चेंज करेंगे ही मस्ट नॉट बाय सम न्यू क्लॉथ्स, और ये क्वेश्चन में चेंज होगा मस्ट ही बाय सम न्यू क्लॉथ्स। और ये एक्सरसाइज भी हम आपको सेंड करेंगे क्वेश्चन सी, इसे भी आपने अपनी फेयर कॉपी पर उतारना है। उसके बाद क्वेश्चन डी है राइट द शॉर्ट फॉर्म्स कंट्रैक्शंस। तो ये हमें वर्ड्स दिए हुए हैं ही इज़, हु इज़, आई हैव, ही हैज़, वी हैव, यू आर, दे आर, आई एम, डिड नॉट, हैव नॉट। तो ये हमें जो है फुल फॉर्म दी हुई है, और इनकी हमें कंट्रैक्शंस बनानी है शॉर्ट फॉर्म में। तो हम शॉर्ट फॉर्म में ही इसको कैसे लिखते हैं, ही लगा के और हाइफन लगाते हैं और एस लगा देते हैं, तो ये शॉर्ट फॉर्म में क्या हो जाता है हीज़ हो जाता है। और हु इज़ भी इसी तरीके से होते हैं। तो ये शॉर्ट इनकी कंस्ट्रक्शंस जो हैं हम शॉर्ट फॉर्म में आपको सेंड कर देंगे, उसे देखकर आपने उसे अपनी फेयर कॉपी पर उतारना है। उसके बाद ये हमें ट्रांसलेशंस दी गई हैं जिन्हें हमें उर्दू में ट्रांसलेट करना है। वुड यू लाइक टू गो आउटसाइड एंड सी इट। नंबर 2 है वुड यू लाइक टू अनदर ड्रिंक। नंबर 3 है वुड यू लाइक सम मोर टी। नंबर 4 है वुड यू लाइक ईटिंग बनानाज। नंबर 5 है वुड यू लाइक टू टॉक टू मी। तो इन 5 सेंटेंस के हम उर्दू में ट्रांसलेशन करेंगे और ये भी हम आपको सेंड कर देंगे, आप इसे अपनी फेयर कॉपी पर उतारेंगे। उसके बाद
क्वेश्चन ई है लर्न द वर्ड्स मीनिंग। ये हमें वर्ड्स दी गई हैं और इन वर्ड्स की ये इंग्लिश में ही मीनिंग दी गई हैं, तो इन्हें आपको सिर्फ याद करना है, ये फेयर कॉपी पर नहीं उतारना है, ये आपकी बुक पर ही लिखे रहने दें। और इनको आपने, ये वर्ड्स हैं और इनकी ये इंग्लिश में ही मीनिंग है, तो ये आपको सिर्फ याद करना है। नेक्स्ट पेज को खोलते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 1 है कंप्लीट द सेंटेंसेस विद द प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। ये हमें सेंटेंस दिया गया है जिसे हमें प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में के साथ जुमला मुकम्मल करना है। तो ये एग्जाम्पल के तौर पर हमें एक करके दिया हुआ है, वी हैव बिल्ट अ वॉल। और सेकंड जो है वो है दे डैश 10 मैंगोज ईट। तो ये इसमें ये चेंज होगा, दे हैव ईटेन 10 मैंगोज। उसके बाद नंबर 3 है डेविड डैश टू स्कूल। तो ये चेंज होगा, डेविड हैज़ gone टू स्कूल। नंबर 4 है द चिल्ड्रन डैश अ मैच। तो ये होगा द चिल्ड्रन हैव प्लेड अ मैच। और इस क्वेश्चन को आपने बुक पर ही फिल करना है, इसे फेयर पे कॉपी पर उतारने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद नंबर 2 है चेंज द सेंटेंसेस इनटू नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव। ये हमें सेंटेंस 6 दिए गए हैं, इनको हमें नेगेटिव में पहले चेंज करना है और फिर उसको इंट्रोगेटिव में चेंज करना है। तो ये एक्सरसाइज भी हम आपको सेंड कर देंगे, इसे आप अपनी फेयर कॉपी पर उतारेंगे। तो स्टूडेंट, यहाँ पर हमारे इस लेसन की एक्सरसाइज कंप्लीट होती है और हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। आप इस एक्सरसाइज को अपनी फेयर कॉपी पर उतारें और जब आपकी फेयर कॉपीज़ कंप्लीट हो जाएं तो आप स्कूल में चेकिंग के लिए भेज दें। और स्टूडेंट, इसी लेसन पर हमारा फर्स्ट टर्म भी कंप्लीट होता है, यानी कि आपका फर्स्ट टर्म कंप्लीट हो चुका है और अब हम नेक्स्ट क्लास में ग्रामर पर काम करेंगे। और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।